नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जुखाम और बुखार, खांसी, खराश के लिए एक ऐसा आयुर्वेदिक काढ़ा जो आपके जुखाम बुखार को ठीक कर देगा। तो दोस्तों, अगर हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, बढ़ते हैं हम नुस्खे की तरफ। तो दोस्तों, पहले तो हमें लेना है गिलोय। गिलोय के हमें टुकड़े टुकड़े कर लेना, छोटे छोटे टुकड़े करना है। तो दोस्तों, देख सकते हैं गिलोय के हमने पहले से कर चुका है टुकड़ा टुकड़ा। तो दोस्तों, टुकड़ा टुकड़ा करके हमें प्लेट में रख लेना है। ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने टुकड़ा टुकड़ा कर लिया। छोटा छोटा टुकड़ा करना है आपको। टुकड़ा करके हमें और दूसरा लेना है हमें इलायची, 5 दाने इलायची के लेने हैं। और तीसरा हमें लेना है काली मिर्च। काली मिर्च के दाने आपको 5 से 10 दाने लेना है और इसे लेकर हमें कूट लेना है। और कूटने के बाद इसका कूट कर पाउडर बनाना है। पाउडर बनाने के बाद हमें साइड में रख देना है। और हमें लेना है 2 गिलास पानी। 2 गिलास पानी हमें पतीले में रख लेना है। और उसे हमें फिर इसके बाद हमें गिलोय डालना है, गिलोय के टुकड़े डालना है। गिलोय के टुकड़े डालकर हमें इस पाउडर को डालना है। और हमें डालना है नमक, थोड़ा आधा चम्मच नमक डालना है। और इसके बाद हमें करीब आधे घंटे तक इसे खौलाना है। खौलाने के बाद हमें इसे नॉर्मल कर लेना है। नॉर्मल करने के बाद हमें इसे गिलोय के टुकड़े को निकाल लेना है। निकालने के बाद हमें इसे छानकर और 3 खुराक बनाना है। और 3 खुराक हमें सुबह और शाम दोपहर को पीना है। और आपको ये रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, 100% गारंटी है। तो दोस्तों, इस तरह आपको बनाकर पीना है और आप हफ्ते भर में आपके खांसी, जुखाम, खराश और खांसी तो ठीक कर देगा। और दोस्तों, वीडियो के साथ बने रहें। और अगर हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जाकर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।